आइए दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पतंजलि कंपनी के द्वारा बनाया हुआ प्रोडक्ट स्वासारी प्रवाही के बारे में बताने जा रहे हैं। यह एक आयुर्वेदिक दवा है। यह दिव्य स्वासारी प्रवाही इसका नाम है। यह आपको हर मेडिकल और जनरल स्टोर में मिल जाएगा। यह 250 ml के पैक में आता है। इसका दाम 80 रुपया है और इसमें एक्सपायरी डेट भी होता है। देखिए, यह जनवरी 2022 का बना हुआ है और दिसंबर 2024 तक इसका अंतिम डेट है। एक्सपायर हुआ दवा को कभी यूज नहीं करना चाहिए। आइए हम अब इसके बारे में बताते हैं। यह स्वासारी प्रवाही खांसी, गला खसखसाना, सर्दी या खांसी संबंधित किसी भी परेशानी हो तो आप इसका सेवन कर सकते हैं। यह दिन में 3 बार 10 से 15 ml करके ले सकते हैं। यह पुराना से पुराना खांसी हो, कैसा भी खांसी हो, सबके लिए यह रामबाण औषधि है। देखिए, इसमें लौंग दिख नहीं पा रहा है। इसमें जड़ी बूटी की संख्या बहुत अधिक है। आप एक बार इसका इस्तेमाल करके ज़रूर देखें। आप इधर उधर से जो दवा खरीदते हैं उससे बढ़िया है यह दवा। एक बार इस्तेमाल करके ज़रूर देखिए। यह बिना डॉक्टर के पर्ची के द्वारा भी मिल जाता है, लेकिन इसका डॉक्टर से यूज के बारे में जानकारी ले लेना चाहिए। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।